मुझे धीरे धीरे चबाओ। गले की जलन अब और मत सहो। मैं चुपचाप आराम पहुंचाता हूँ। मैं शहद हूँ, लौंग के साथ और भी असरदार। गले की जलन और खांसी को अंदर से शांत करता हूँ। मीठी राहत, गहरा असर। मैं अदरक और तुलसी की ताकत हूँ। हल्दी वाला दूध, भाप और शहद के साथ काली मिर्च जोड़ो। सर्दी को सीने तक पहुँचने मत दो। मुझे हल्का गर्म करो, सीने पर मालिश करो और ठंड को बाहर निकालो। जब दवा रुके, मेरी गर्मी काम करती है। जल्दी ठीक होने के लिए हमें लाइक, शेयर और फॉलो करें।